हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश कुमार है। मैं आज आपको बताऊंगा LXA 4500 वाट आउजा एम्पलीफायर मतलब 4500 एम्पलीफायर के बारे में बताऊंगा। देखिए, आपको मैं दिखा दे रहा हूं जूम कर कर। LXA 4500 डुबल चैनल पावर एम्पलीफायर, जिसे आप देखिए पावर वाली बटन दी है। ये चैनल 1 है, चैनल A, चैनल B, चैनल AB और दोनों इंडिकेटर दिए हैं जिससे आप कंट्रोल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी है ये। अभी हम चेक किए इसे, तो इसके बारे में मैं बता दूं, ये आपको 50,000 के आसपास मिलती है। तो मैं इसे अभी आपको बैक साइड दिखा रहा हूँ। ये देखिए, लेने के लिए निकला है, जो भी है बैक साइड है। डबल फ़ैन इसमें, ऑटोमेटिक फ़ैन है। आपको ये देखिए, एक फ़ैन है जो आपको बहुत ही डिज़ाइन इसकी जो भी अच्छी है। एक फ़ैन यहाँ है जिसे आप देख सकते हैं, दूसरा फ़ैन यहाँ है। इसका देखिए मॉडल नंबर जो भी है LXA 4500 वाट 4000। इसमें स्विच दिए हैं, चैनल A और चैनल B के चलाने के लिए इसमें इनपुट देना है। देखिए, जिसे इनपुट यहाँ से दे सकते हैं आप, म्यूजिक वाली लीड। और मोनो पर है, मोनो पे दोनों चैनल चलेंगे साथ ही में। और मैं बता दूं आपको, ये जो दिया है आपको स्पीकर के लिए वायर दिया है। आप इसमें स्पीकर का वायर लगा सकते हैं। ये माइनस है, ये प्लस है, दोनों बहुत ही आसानी से कनेक्ट हो जाएंगे। और दिखा रहा है रीसेट वाली बटन। देखिए, रीसेट, वो जब भी कुछ उसे होगा तो ऑटोमेटिक वो रीसेट हो जाएगी, मतलब लोड ज़्यादा पड़ेगा या कुछ भी होगा। यहाँ दिया हार्टेज का दिया है, स्विच दिया है जिसे आप 120 हार्टेज या 80 हार्टेज कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं इसे। तो इसे हम बता दिए हैं। हम आपको ले चलते हैं। देखिए यहाँ क्या दिया है, ये नीचे भी केबल के द्वारा दिया है। ये भी आउटपुट हैं, ये दोनों आउटपुट हैं। इस लीड से आप कनेक्ट कर कर आप आउटपुट ले सकते हैं। यहाँ दिया है देखिए +1 -1 जो भी दिया है। मेड इन इंडिया है, आहुजा कंपनी, मेड इन इंडिया जो मशीन है बहुत ही अच्छी है। तो इसमें ढेर कुछ नहीं हम बता सकते हैं, आप देख ही रहे हैं, हम चला कर आपको बाद में बताएंगे। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। और डीजे से रिलेटेड मैं वीडियो बनाता ही रहता हूँ, तो मैं जल्द ही इसकी वीडियो भेजूँगा। प्लीज़ हमारे चैनल पे आप अगर नए हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और मैं तमाम वीडियो बना चुका हूँ, मशीन के बारे में बताया हूँ, डीजे के बारे में बताया हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यहाँ देखिए जो दिखा रहा हूँ मैं, ये सांस ले मतलब हवा लेने के लिए मतलब दिया है। इसकी डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं। इसमें ढेर कुछ है नहीं, बट ठोस एकदम। कम से कम इसका वेट है 40 के आसपास है, वेट है। चलिए, तो हम वीडियो बंद करने जा रहे हैं। थैंक यू।